बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज 24 घंटे तांडव कर कालबैशाखी वर्षा एपटे घूर्णिबलय आज उत्तर ओडिशा रे झड़ वर्षा आशंका जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन तेज पाणीपाग को नहीं कौन रही संपूर्ण सूचना ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मान को वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज सप्ताहे वज्रपात सहित कुआपथर वर्षा नहीं हाई अलर्ट 24 घंटे एठारे रचिब तांडव 23 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग दिन में खरा संध्या हला मात्रे झड़ वर्षा गत किछि दिन हेब राज्यर विभिन्न जिले में कालबैशाखी रचुची तांडव ओडिशा और पार्श्ववर्ती अंचल एक घूर्णिबलय सक्रिय रही यार प्रभाव में राज्य में 7 दिन वज्रपात सहित कुआपथर वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग सेबड़े पाणीपाग को नहीं आसी बड़ अपडेट राज्य में 24 घंटा भितर कालबैशाखी वर्षा रचिब तांडव झड़ वर्षा सहित कुआपथर माड़ नहीं पाणीपाग केन्द्र सतर्क सूचना जारी कर आज मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ और बालेश्वर जिला को वज्रपात सहित कुआपथर वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी होइछे एसबू जिले में 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा संभावना अच्छी सेहीपरि 23 जिला को येलो वार्निंग जारी करछि विभाग सेहीपरि गंजाम और गजपति जिले में 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सहित प्रबल वर्षा और झटका पवन पई मध्य सतर्कता सूचना जारी होइछे अन्यपटे 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा नहीं 23 जिला को येलो वार्निंग जारी करछि विभाग विशेषकर 4 जिले में घड़घड़ी सहित बिजुली सहित कुआपथर वर्षा नहीं हाई अलर्ट जारी कर मयूरभंज में कुआपथर वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी होता बेले बालेश्वर भद्रक और जाजपुर को येलो अलर्ट दि जाए घूर्णिबलय प्रभाव में आज उत्तर ओडिशा रे झड़ वर्षा आशंका रही तेज शुक्रवार ओडिशा उपर घूर्णिबलय सृष्टि होती यार प्रभाव में आज उत्तर ओडिशा रे झड़ वर्षा आशंका रही मयूरभंज अधिक प्रभाव रही पाणीपाग विभाग ऑरेंज वार्निंग जारी कर बालेश्वर भद्रक और जाजपुर में भी घड़घड़ी सहित वर्षा हो पारे बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान कर मयूरभंज 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर बहीपारे पवन उत्तर ओडिशार अन्य स्थान में 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बही बोली आकलन कर केन्दुझर और सुंदरगढ़ में भी स्वल्प मध्यम धरण वर्षा हो पारे तेज आसंता काली मयूरभंज कोरापुट और मालकानगिरी घड़घड़ी सहित झड़ वर्षा आशंका रही विभिन्न स्थान में स्वल्प मध्यम धरण वर्षा हो पारे 30 तारिख में मयूरभंज केन्दुझर गंजाम गजपति कोरापुट रायगड़ा कंधमाल और मालकानगिरी झड़ वर्षा आशंका रही कुआपथर सहित वर्षा बिजुली घड़घड़ी हो पारे 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन भी बहीपारे बोली पूर्वानुमान कर 31, 1 और 2 तारिख में भी उत्तर और दक्षिण ओडिशार विभिन्न स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा हो पारे पश्चिम ओडिशा रे एबेठारू असंभाल ताती हेलाणी तेज गतकाली टिटलागढ़ में दिन तापमात्रा सर्वाधिक 49.5 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होछि संबलपुर में 49.3 झारसुगुड़ा हीराकुद सोनपुर और भुवनेपटना में 49 डिग्री रेकर्ड होता सेपरि अनुगुल राउरकेला नवरंगपुर तालचेर सर्वोच्च तापमात्रा 38 डिग्री उपर रही राजधानी भुवनेश्वर समेत बलांगीर नुआपड़ा चांदबाली भद्रक बारिपदा और सुंदरगढ़ सर्वोच्च तापमात्रा 37 डिग्री टपिथिला।